بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فضيلة مآب علماء کرام جو سٹیج کی زینت ہیں اور اس محفل کی رونق ہیں اور اسی طرح وہ معلمات اور مبلغات جو اس اجتماع کے اندر شریک ہیں اور اسی طرح قابل احترام برادران و خواہران اسلام وہ مائیں بہنیں اور بزرگ احباب جو اس مجلس میں تشریف فرما ہیں اور بالخصوص وہ طالبات اور وہ طلبہ جنہوں نے قرآن مجید کی حفظ کی سعادت حاصل کی ہے اور وہ بیٹیاں جنہوں نے قرآن مجید کا ترجمہ اور تفسیر مکمل کیا ہے اور خاص طور پر وہ بیٹیاں جنہوں نے صحیح بخاری پڑھی ہے، میں ان سب کی خدمت میں ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان حفاظ قرآن کو اور ان ترجمہ اور تفسیر پڑھنے والی طالبات کو اور صحیح بخاری پڑھنے والی فاضلات کو، اللہ رب العزت ان کے لیے اس علم کو نافع بنائے اور اللہ تعالیٰ انہیں اس علم کا خادم بنائے اور یہ علم کی روشنی ان کی زندگی کو بھی تابناک کر دے اور ان کے ذریعے جہاں یہ رہیں اور جہاں جائیں پورے معاشرے کو بھی اللہ رب العزت دین کی روشنی سے منور فرما دے. اور اس ادارے کے لیے بھی میں دل کی گہرائیوں سے دعا گو ہوں، مرکز ام امارہ رضی اللہ تعالی عنہ، جس شہید خاتون کی نسبت سے یہ مرکز قائم کیا گیا ہے، اللہ تعالی اس کو دین کا ایسا ہی مرکز بنائے جہاں یہ بیٹیاں قرآن پڑھ کے حدیث پڑھ کے دین کی خدمت کرنے والی بنیں اور یہ بیٹے جو یہاں حفظ کر رہے ہیں یا دین سیکھ رہے ہیں انہیں بھی اللہ رب العزت دین کا خادم اور دین کا عالم بعمل بنائے. اور یہ ہمارے محترم بھائی مولانا زبیر مجاہد صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں اور ان کی مسائی جمیلہ میں برکت فرمائے. ماشاءاللہ ان کی بہت کوششیں اور بہت ان کی کاوشیں ہیں مدارس اور مراکز قائم کرنے اور انہیں چلانے اور انہیں آباد کرنے میں. اور ان کے بھائی ہمارے شاگرد بھی ہیں اور ماشاءاللہ ان کے دست و بازو بھی ہیں جنہوں نے اس ادارے کو بھی ماشاءاللہ سنبھال رکھا ہے اور شہر کے اندر بھی وہ بڑا کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی یہ کوششیں کاوشیں قبول فرمائے، مزید علم و عمل میں اور دین ایمان میں صحت زندگی میں برکت عطا فرمائے اور اللہ رب العزت ان کے ذریعے اس علاقے کو ہدایت سے معمور فرما دے اور علم کی روشنی اور توحید و سنت کے نور سے اس پورے ادارے پوسے پورے علاقے کو اللہ رب العزت منور فرما دے. یہ جتنے ادارے ہیں دین کی خدمت کرنے والے، اللہ تعالیٰ انہیں قائم اور دائم رکھے. مجھے یہ کہا گیا ہے کہ بخاری شریف کی آخری حدیث، بخاری شریف کی آخری حدیث پر کچھ گفتگو کرنی ہے، تو اس حوالے سے میں آپ کے سامنے کچھ گزارشات رکھنا چاہتا ہوں.
سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ صحیح بخاری جس کو ہماری عام زبان میں بخاری شریف کہا جاتا ہے، اس کا نام الجامع الصحیح المسند المختصر من حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سننی و ایامی، یہ نام ہے اس کا جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے رکھا تھا۔ تو یہاں دو چیزیں جاننے والی اور سمجھنے والی ہیں، ایک یہ کہ یہ صحیح بخاری یہ حدیث کا مجموعہ ہے، یہ حدیث کا انتخاب ہے جو امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی پوری زندگی کی محنت لگا کر 16 سال کے عرصے میں یہ انتخاب ترتیب دیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے بڑی محنت کی، بہت جانفشانی سے کام لیا، اور اس کی تحقیق اور تنقیح، انتخاب اور پھر اس کی ترتیب اور اس کے مسائل اور اس کی تبویب کے لیے انہوں نے دعائیں بھی کی اور محنت بھی اٹھائی اور بہت زیادہ اہتمام کیا۔ اللہ رب العزت اس کی ان کو جزا عطا فرمائے۔ اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وہ کتنے بڑے دین کے عالم تھے، اور اللہ رب العزت نے ان کو علم کے اندر کتنا اونچا مرتبہ عطا فرمایا تھا، یہ آپ ایک چیز سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد ماجد بہت بڑے محدث تھے، امام مالک کے شاگرد تھے، ان سے روایت کرتے ہیں، اور حضرت عبداللہ ابن مبارک جو اپنے وقت کے بہت بڑے عالم بھی تھے، فقیہ بھی تھے، اور بہت بڑے مجاہد بھی تھے، اور بہت بڑے تاجر بھی تھے، اور ان کا معمول یہ تھا کہ وہ 6 مہینے جہاد کرتے تھے اور 6 مہینے علم کے پڑھنے پڑھانے میں لگاتے تھے، اور ہر سال تقریباً حج کرنے کے لیے جایا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنے دور کے اندر مختلف جگہوں پر حدیث کی خدمت کرنے والے علماء کے وظیفے مقرر کیے ہوئے تھے، اور ان کو فارغ کر دیا تھا کہ آپ علم کی خدمت کریں، آپ کی کفالت میرے ذمہ ہے۔ وہ حضرت امام عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ جو وقت کے بہت بڑے محدث تھے اور بہت بڑے عالم تھے اور مجاہد تھے اور تاجر تھے، اللہ نے ان کو مال بھی دیا تھا، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد نے ان سے مصافحہ کیا تھا۔ تو لوگ بزرگوں سے مصافحہ کرنا سعادت سمجھتے تھے، اور ان کی نیکی اور پرہیزگاری کا آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے خادم تھے احمد ابن ابی حفص، وہ کہتے ہیں کہ جب ان کا آخری وقت آیا تو انہوں نے مجھے بلایا، اور مجھے بلا کر کہنے لگے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے والد، امام بخاری کا نام ہے ابو عبداللہ محمد، اور ان کے والد کا نام ہے اسماعیل، اور ان کے دادا کا نام ہے ابراہیم۔ تو ان کے والد اسماعیل جو تھے وہ احمد ابو حفص الکبیر کو کہنے لگے کہ یہ جو میں جائیداد چھوڑ کے جا رہا ہوں، مال چھوڑ کے جا رہا ہوں، میرے اس مال کے اندر اور میری اس جائیداد کے اندر ایک درہم بھی ایسا نہیں ہے جس کے اندر شبہ ہو کہ شاید اس کے اندر کوئی حرام کیا میزش ہے۔ سری حرام ہونا تو کجا رہا، شبہ اور شک والا بھی ایک درہم اس کے اندر نہیں ہے۔ اتنے نیک پاک باز انسان تھے، عالم بھی تھے، محدث بھی تھے، اور صاحب مال بھی تھے، اور اتنے پرہیزگار بھی تھے کہ اپنے پورے مال کے متعلق یہ گواہی دے رہے ہیں کہ اس کے اندر شک و شبہ والا ایک درہم بھی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے۔ اور وہ امام کے والد تھے، وہ فوت ہو گئے، اور امام صاحب کی بالکل چھوٹی سی عمر تھی، تو والدہ ماجدہ نے ان کی تربیت کی اور ان کو پالا سنبھالا، اور اللہ سے دعائیں کی کہ یا اللہ اس کو باپ کے علم کا وارث بنا دے۔ اور علماء نے یہ لکھا ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں کہ بچپن میں ان کی آنکھیں خراب ہو گئیں اور ان کی بینائی بالکل کمزور ہو گئی، دھندلا نظر آنے لگا، نظر بہت کمزور ہو گئی۔ تو والدہ ماجدہ کو فکر لگی کہ میرا بیٹا، میں نے تو نیت کی تھی کہ اس کو دین کا عالم اور دین کا خادم بناؤں گی، اور اس کی نظر کمزور ہو گئی ہے، یہ بیچارہ کیا کرے گا؟ تو انہوں نے اللہ سے دعا کرنی شروع کر دی،
और मेरी बेटियां भी सुन रही हैं और ख्वातीन भी तशरीफ़ फरमा होगी, ज़रा अंदाज़ा करें आपके हमारी ख्वातीन कितनी नेकोकार और कितनी परहेजगार होती थी। जो माएँ बच्चों को दूध पिलाती थी और उनकी तरबियत करती थी, उनके अंदर कितना अल्लाह के साथ ताल्लुक़ और अल्लाह के ऊपर भरोसा होता था। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा माजिदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआएं करती हैं, इल्तजाएं करती हैं कि या अल्लाह मेरे बेटे की नज़र दुरुस्त कर दे, मेरे बेटे की आंखें सही कर दे, इसकी बसारत बिल्कुल ठीक कर दे। दुआएं करती हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से और ख्वाब देखती हैं कि उन्हें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत होती है। अल्लाह के पैगम्बर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ियारत होती है और वो ज़ियारत के अंदर उनको बशारत देते हैं कि ऐ अल्लाह की बंदी, अल्लाह ने तेरी दुआएं कबूल की हैं, अब देख तेरे बेटे की नज़र बहाल हो गई, अल्लाह ने उसकी बसारत ठीक कर दी। और फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ऐसी बसारत थी कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि तारीखुल कबीर जो एक कारनामा है उनका, रिजालुल हदीस और उलमा और मुहद्दिसीन सहाबा ताबईन अतबाउत ताबईन तबाउल अतबा और अइम्मा मुहद्दिसीन के हालात के ऊपर उन्होंने वो किताब लिखी है, जिसको मुहद्दिसीन कहते थे कि ये जादू है, जादू यानी बहुत शानदार काम किया उन्होंने। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये किताब चांद की चांदनी में बैठ के लिखी, अल्लाह ताला ने ऐसी नज़र दे दी उनको, ऐसी बसारत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको दे दी। तो माँ की दुआएं थी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के साथ। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं अभी छोटा था, 7-8 साल की उम्र में था और मैं कुरान हिफ्ज़ करता था। कुत्ताब उस मदरसे को कहते हैं जहाँ बच्चों को लिखना पढ़ना सिखाया जाता है और बच्चों की तालीम ही ये होती थी। हमारा तालीम का जो निसाब था उसमें सबसे पहले बच्चे कुरान लिखना सीखते थे, कुरान के हरूफ लिखने से उनको किताबत सिखाई जाती थी और फिर कुरान पढ़ने से उनको पढ़ना सिखाया जाता था और कुरान याद करवा के उनको हिफ्ज के साथ उनके इलम का आगाज किया जाता था। आज हमारे बच्चे और हमारी बच्चियां वो पहले तो नर्सरी में भेजते हैं और फिर प्रेप में भेजते हैं और उसके बाद जो है वो केजी के अंदर दाखिल करवा देते हैं और वो अंग्रेज़ी बोलते हैं तो हम बड़े खुश होते हैं कि जी ये अंग्रेज़ी बोलता है। लेकिन उस वक़्त हमारा जो निसाब था वो यही था कि बच्चों को पहले कलमा याद करवाया जाता था, अल्लाह रसूल का तारुफ करवाया जाता था और कुरान और हदीस याद करवाया जाता था, दुआएं याद करवाई जाती थी, बिस्मिल्लाह याद करवाई जाती थी और अल्लाह के नाम याद करवाए जाते थे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वाकयात सुनाए जाते थे। माएँ इस तरह तरबियत करती थी। और आज हमारी जो ख्वातीन हैं वो मोबाइल निकाला और बच्चे को दे दिए, टीवी लगाया और बच्चे को बिठा दिया कि कार्टून देखो, और ये कार्टून और ये मोबाइल बच्चों की सेहत भी बर्बाद कर रहे हैं और बच्चों के अखलाक भी बर्बाद कर रहे हैं। उनके अंदर पूरे मैसेज होते हैं उनके जहन की, वो साफ और बिल्कुल मुअर्रा तख्ती जो बिल्कुल पाकीज़ा लेकर पैदा होते हैं, ये गंदे कार्टून और ये गंदा मोबाइल ये उसको आलूदा कर देता है। और फिर बड़े होकर जब गालियां निकालते हैं और जिद्दी होते हैं और बात नहीं मानते तो फिर कहते हैं इसको दम कर दे, इसको दम कर दे, इसको तावीज़ दे दे कि ये दुरुस्त हो जाए। भाई हमने इसको पहला सबक कौन सा दिया है, पहले सिखाया है इसको क्या है? इसलिए मैं अर्ज करूंगा ख्वातीन भी तशरीफ़ फरमाएं और मेरे अहबाब बुजुर्ग भी तशरीफ़ फरमाएं और नौजवान भी मौजूद हैं। बच्चों की तरबियत सिर्फ बच्चे को पैदा कर देना माँ बाप की जिम्मेदारी नहीं होती, सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये होती है कि इसकी अच्छी तरबियत की जाए, इसके जहन के अंदर अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत उतारी जाए और दीन की पहचान करवाई जाए, इसको अल्लाह का नाम सिखाया जाए, कलमा सिखाया जाए, बिस्मिल्लाह सिखाई जाए और इसको तहारत आदाब अखलाक इन चीज़ों की तालीम दी जाए ताकि इसकी उठान मुसलमानों वाली उठान हो। आज इन चीज़ों की हम परवाह नहीं करते, बच्चे बड़े होकर फिर सर को आते हैं और जब सामने खड़े होकर जवाब देते हैं तो फिर परेशान होते हैं कि जी अब हम क्या करें। मेरे भाइयों और मेरी बहनों और बेटियों, पहले दिन से औलाद की फिक्र करो। तो खैर मैं अर्ज़ कर रहा था कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा माजिदा उनकी दुआओं का ये असर था कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जब मैं कुत्ताब में था यानी इब्तदाई मदरसे के अंदर था, कुरान हिफ्ज करता था तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे हिफ्ज हदीस का शौक़ पैदा कर दिया, हिफ्ज़ुल हदीस का शौक़ पैदा कर दिया और मैंने हदीसें याद करनी शुरू कर दी। और उस वक्त
जहां कुरान की दरसगाहें होती थी, बच्चे कुरान पढ़ते थे और कुरान याद करते थे, उनके साथ ही हिफ्जुल हदीस के भी मदरसे होते थे, बच्चों को हदीसें हिफ्ज करवाई जाती थी। और ये इलाके, ये वस्ती एशिया का इलाका, ये ताजिकिस्तान का, उज़्बेकिस्तान का, कजाकिस्तान का, ये सारे इलाके उस वक्त इस्लाम के मरकज थे। यहाँ बहुत बड़ी बड़ी दरसगाहें थी, समरकंद, बुखारा, ताशकंद, अल्लाह अकबर, ये इलम के मराकज थे। लेकिन आज ये जगह तरसती हैं। वैसे जब से रूसी जवाल हुआ है और ये रास्ते आज़ाद हुई है, अल्लाह ताला सऊदी अरब को इस्तेकाम नसीब फरमाए और उन्हें उसी रास्ते के ऊपर कायम रखे जो मलिक अब्दुल अजीज ने शुरू किया था। इन लोगों को अल्लाह ताला उसी रास्ते के ऊपर इस्तेकामत नसीब फरमाए। और इसका जो दीनी तशख्स है, ये तौहीद व सुन्नत का, ला इलाहा इल्लल्लाह के झंडे का आलमबरदार है। अल्लाह ताला इसकी हिफाजत भी फरमाए और इसको इस्तेकाम भी नसीब फरमाए और इसके हुक्मरानों को तौफीक भी अता फरमाए कि वो अपनी लाइन न छोड़े, इसी रास्ते के ऊपर कायम रहे। तो ये इनका बड़ा बड़ा इनका कारनामा है कि इन्होंने दरवाजे खोल दिए वहां के तलबा के लिए, सऊदी अरब की यूनिवर्सिटियों के हजारों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह वहां आए और उनको पढ़ाया और कुरान मजीद उनकी जुबानों में तर्जमे करके वहां पहुंचाए। इन्होंने बड़ी खिदमत की है। लेकिन रूस ने यह कोशिश की थी कि वहां से इस्लाम का नाम मिटा दिया और मिटा नहीं सके। इन लोगों ने, ये उनकी नस्ल थी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के जमाने से यहाँ मुसलमान थे और आज तक भी मौजूद है। हमारी मुलाकात भी हुई उनसे और उनके बारे में हमने पढ़ा भी। वो कहते हैं कि हमने जब रूस ने पाबंदी लगा दी, बिल्कुल मस्जिदों के ऊपर ताले लगा दिए, तो हमने अपने घरों के अंदर नीचे तय खाने बना के उन तय खानों के अंदर लोगों को कुरान की तालीम भी दी और कुरान का हिफ्ज भी करवाया और उन्हें दीन की तालीम भी दी। दीन को मिटने नहीं दिया उन्होंने, दीन को अल्लाह रब्बुल इज्जत महफूज रखते हैं। और ये उम्मत मुस्लिमा की जिम्मेदारी है कि वो इस दीन को सबसे ज्यादा मुकद्दम रखे। सबसे बड़ा दीन का, इस्लाम का मकसद ये है कि दीन की हिफाजत की जाए। उम्मत मुस्लिमा की सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये है कि उम्मत सारी की सारी अपने सारे वसाइल, अपनी सारी तवानाइयां इस चीज के ऊपर खर्च कर दे कि ये दीन महफूज रहे। ये दीन है तो ये उम्मत है, ये दीन है तो इस उम्मत के लिए अमन है, ये दीन है तो इस उम्मत के लिए सलामती है, इसके लिए तरक्की की राहें खुली हुई हैं। और ये दीन अगर उम्मत के अंदर से निकल गया तो ये उम्मत खत्म हो जाए। इस उम्मत की बका, इस उम्मत का उरूज, इस उम्मत का इकबाल, इस उम्मत की तरक्की, सब कुछ इसी दीन के साथ वाबस्ता है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस उम्मत को तौफीक अता फरमाए। तो अर्ज मैं ये कर रहा था कि यहाँ बुखारा के अंदर दीन के बड़े बड़े मराकज थे। अल्लाह अकबर, ईरान की सरजमीन, ये शाम की सरजमीन, ये इराक की सरजमीन, ये वस्ती एशिया का इलाका, ये अफगानिस्तान का इलाका, ये कभी इस्लाम के मरकज हुआ करते थे। उस दौर में जो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का दौर है, 194 में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की विलादत हुई है, यानी दूसरी सदी के आखिरी अशरे में, और 256 के अंदर उनकी वफात हुई है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की, यानी तीसरी सदी की निसफ के अंदर जब छठा अशरा शुरू हुआ तो उसके 6 साल गुजरे थे और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की वफात हुई 256 हिजरी के अंदर। और उनकी वफात का महीना भी वही है जो उनकी विलादत का महीना था, 14 शव्वाल को पैदा हुए और 1 शव्वाल को उनकी वफात हुई। अल्लाह अकबर, ईद की रात वाले दिन उनका, ईद उल फितर की रात उनका इंतकाल हुआ। तो खैर, अर्ज मैं ये कर रहा था, वो कहते हैं कि मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हिफ्ज़ हदीस का शौक अता फरमा दिया, मैंने हदीसें याद करनी शुरू कर दी। और 10 साल की उम्र में पहुंचे तो इतनी हदीसें याद कर चुके थे। ये मेरा ख्याल है बच्चे जो पढ़े हैं आप, जिन्होंने सबक सुनाया है, ये सारे 10 साल से बड़े ही होंगे, 10 साल से बड़े होंगे। तो 10 साल से छोटी उम्र में इमाम बुखारी ने हदीसें याद करना शुरू कर दी। अल्लाह अकबर। और फिर कहते हैं कि मैं एक मजलिस के अंदर, मेरे उस्ताद थे दाखिली, मुहद्दिस दाखिली, वो एक हदीस बयान कर रहे थे, उसकी सनद उन्होंने पढ़ी, उन्होंने उसकी सनद पढ़ी, उन्होंने कहा कि अन सुफियाना قال حدثنا زبير عن इब्राहिम, इस तरह उन्होंने सनद पढ़ी। तो मैंने कहा उस्ताद जी, ये जो आप सनद पढ़ रहे हैं, जरा अपना असल तो देखें उन निकाल कर, ये जो आप पढ़ रहे हैं आप सही नहीं पढ़ रहे, ये आप सही नहीं पढ़ रहे, ये जुबैर जो है ना आप पढ़ रहे हैं, ये सुफियान जुबैर से बयान नहीं करते बल्कि ये नाम और है। अल्लाह अकबर।
तो उन्होंने अपनी किताब निकाली तो किताब के अंदर भी वैसे ही लिखा हुआ था जैसे वो पढ़ रहे थे, यानी सही नहीं लिखा हुआ था। तो उन्होंने कहा बेटा कैसे हो जो तुम कहते हो, कैसे है? तो उन्होंने फौरन कहा कि ये सुफियान सुफियान सौरी हैं, वो जुबैर इब्ने अदी से नहीं बयान करते, वो जुबैर से बयान करते हैं गालिबन। मेरा जेहन भी अब ऐसा ही हो गया है जैसे ये बच्चा अटक गया था, मेरा भी जेहन ऐसा है कि भूल जाता हूँ, और वो इब्राहिम से रिवायत करते हैं। तो ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उस्ताद की इस्लाह कर दी। और ये दीन ऐसा ही है कि जहां कोई गलती करता है अगर इमाम से भूल हो जाती है तो मुक्तदी उसकी इस्लाह कर देते हैं। अगर कारी साहब तिलावत करते हैं, बेशक काबे के अंदर ही तिलावत कर रहे हो कारी साहब, वहां भी गलती करते हैं तो पीछे से उनकी इस्लाह हो जाती है। अभी आखिरी सबक सुना रहे थे बच्चे से, गलती हुई तो उसकी इस्लाह कर दी गई। ये दीन ऐसे ही अब तक पहुंचा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस दीन की हिफाजत फरमाई है। ये नहीं कि गलती के ऊपर गलती चलती रहे और आगे से आगे चलती रहे, नहीं, जहां गलती होगी वहां इस्लाह हो जाएगी। ये दीन को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने महफूज किया हुआ है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उस्ताद को टोक दिया कि आप सनद की इस्लाह करें, और उन्होंने कहा बताओ फिर कैसे है। तो उन्होंने फिर उनको बताया कि ये इस तरह है, तो उन्होंने उसकी इस्लाह कर ली। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से पूछने लगे कि आपकी उम्र उस वक्त कितनी थी जब आपने उस्ताद को टोका था? तो कहते हैं 11 साल। 11 साल की उम्र में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये मकाम हासिल कर लिया। और कहते हैं 16 साल की उम्र में मैंने जितनी फिका की किताबें हैं हनफियों की सारी पढ़ ली थी, और मैंने किताबुल हिबा लिखी थी जिसके अंदर मैंने तकरीबन 500 के करीब हदीसें लिखी थी, और इससे पहले जो किताबें लिखी गई उनमें 4-5 हदीसें होती थी। लेकिन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने फकाहत अता फरमाई थी कि एक एक हदीस से कई कई मसले इस्तिंबात करते थे। ये अल्लाह ताला ने उनको कमाल, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको महारत अता फरमाई, फहम अता फरमाया था, फकाहत अता फरमाई। तो वो कहते हैं कि अल्लाह अकबर, उन्होंने अली बिन मदीनी से पढ़ा जो हदीस के और इलल के इमाम थे, इसहाक इब्ने राहवे से पढ़ा जो फिका और हदीस के इमाम थे, इमाम अहमद इब्ने हम्बल से पढ़ा जो अकीदे के इमाम थे, फिका के इमाम थे, हदीस के इमाम थे, जोहद के इमाम थे, तकवे के इमाम थे, अल्लाह अकबर, उनसे पढ़ा। और इसी तरह इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने याया बिन मईन से पढ़ा। तो कुतैबा बिन सईद इमाम बुखारी के भी उस्ताद हैं, बल्कि जितने कुतुबे सिता के मुहद्दिसीन हैं, इमाम मुस्लिम, इमाम अबू दाऊद, इमाम तिर्मिजी, इमाम नसाई, इमाम इब्ने माजा, सबके उस्ताद हैं इमाम कुतैबा बिन सईद। वो कहते हैं, बसरे में होते थे, वो कहते हैं कि मेरे पास, मैंने भी अपनी जिंदगी के अंदर जालस्तुल फुकहा वल उबाद वल जुहाद, बड़े बड़े आबिदों, इबादत गुजारों, बड़े बड़े परहेजगारों और ज़ोहद और तकवा के पैकरों के साथ मेरी मुलाकात हुई है, बड़े बड़े उलमा के साथ मेरी मुलाकात हुई है, और बड़े बड़े लोग मेरे पास पढ़ने आए हैं कि सारे मुहद्दिसीन का नाम बताया कि वो उनके शागिर्द हैं, लेकिन मेरे पास बुखारी जैसा कोई शागिर्द नहीं आया और बुखारी जैसा मैंने कोई शख्स नहीं देखा। आप अंदाजा कर लो कितना बड़ा मकाम है इमाम बुखारी का। और फिर फरमाते हैं अल्लाह अकबर के इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से मसला पूछा इमाम इसहाक इब्ने राहवे ने, इमाम इसहाक इब्ने राहवे ने मसला पूछा कि एक आदमी अगर दिल में इरादा कर लेता है कि मैंने बीवी को तलाक देनी है, ना मुंह से कुछ बोलता है, ना हाथ से कुछ लिखता है, ना कोई इशारा करता है, दिल में ये बात आ जाती है कि मैंने तलाक देनी है, तो उनसे पूछा गया कि तलाक हो जाएगी? तो वो कहने लगे कि देखना चाहिए इस मसले को, सोच रहे हैं। इतने में इमाम बुखारी आ गए, कहने लगे ओ मसला हल हो गया, बुखारी आ गया, उस्ताद कह रहा है शागिर्द को बुखारी आ गया, मसला हल हो गया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से कहने लगे जी हाँ, इस मसले का क्या हल है? तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया जब तक अमल ना हो, मुंह से ना निकाले, लिख कर ना दे, इशारा ना करे, उस वक्त तक उम्मत के अंदर आने वाली बात पर कोई चीज मुरतब नहीं होती। ये हदीस है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि जो जब तक इंसान बात ना करे और अमल ना करे उस वक्त तक मुआखजा नहीं होता, इसलिए उसकी कोई हैसियत नहीं।
इमाम साकिब ने रवाया ने कहा कि मेरा भी यही मौकफ था, लेकिन तूने मुझे कुव्वत दे दी, मुझे मजबूत कर दिया, तूने मुझे मजबूत कर दिया। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह किताब सही बुखारी 16 साल में लिखी। और कितनी अहादीस उनके सामने थी जो उन्होंने जमा की थी? 6 लाख अहादीस। 6 लाख अहादीस उन्होंने जमा की, उनमें से इंतखाब किया। और किस तरह इंतखाब किया? अल्लाहु अकबर। हर वक्त इसी में ज़हन लगा हुआ है, इंतखाब के अंदर, जुस्तजू के अंदर, तहकीक के अंदर, तनकीक के अंदर और तस्फिये के अंदर, और इन चीजों को जांच रहे हैं, परख रहे हैं, तोल रहे हैं, इसी चीज के अंदर हर वक्त ज़हन लगा हुआ है। 16 साल सर्फ किए और कहते हैं कि मैं एक एक हदीस के लिए ऐसा करता था, वजू करना, गुसल करना, वजू करना, 2 रकत अल्लाह से दुआ करने के लिए नमाज पढ़ना, और फिर सलातुल हाजत और सलातुल इस्तखारत पढ़ के अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करके ये कहना कि या अल्लाह अगर ये वाकईतन तेरे नबी का फरमान है तो मुझे इत्मीनान नसीब कर दे और मैं इसको सही बुखारी के अंदर नकल कर दूं। जब इत्मीनान और पूरी तरह इंशरा हो जाना तो फिर उसको नकल करना, और फिर इस तरह इंतखाब करने के बाद 16 साल लगाकर इस पे बस नहीं की। याया बिन मईन, अली बिन मदीनी, इसहाक बिन राहवे और इमाम अहमद इब्ने हंबल अपने उस्तादों को पेश किया ये किताब, पेश की ये किताब कि आप भी इसको देखें, इस पे नजरसानी करें, इसको जांचें, इसको परखें, देखें इसमें कोई कमी कमजोरी है। आजकल तो हमारा दौर है किसी को थोड़े से पर लग जाए और किसी को थोड़ा सा गाना आ जाए और किसी को थोड़ा सा रुलाना आ जाए या सारा आ जाए, उसके पांव ही जमीन पे नहीं लगते और वो किसी को बंदा ही नहीं समझता और उस्तादों को पूछते ही नहीं है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह 11 साल की उम्र में इमाम बुखारी अपने उस्ताद की इस्लाह कर रहे हैं और ये 16 साल की उम्र लगा के किताब लिखते हैं और फिर अपने उस्तादों के सामने पेश करते हैं, कहते हैं इसकी तस्हीह कर दे, इसको दुरुस्त कर दे, इसको ठीक कर दे, इसकी इस्लाह फरमा दे। और फिर उन्होंने जब कहा कि बेटा तेरा इंतखाब सही है, तूने कमाल कर दिया है, और एक दो जगहों पर उन्होंने इशारा किया कि यहाँ अगर इसकी इस्लाह कर दी जाए, और मुहद्दिसीन ने लिखा है कि वहां भी इमाम बुखारी का मौकफ ही सही है, इमाम बुखारी का मौकफ ही सही है। अल्लाह अकबर। तो फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये किताब जो है उम्मत के सामने पेश की और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने भी इस किताब को ऐसी कबूलियत अता फरमाई जिसके लिए उनका ये इखलास था और उनकी इतनी मेहनत जहां फशानी थी, उनकी अल्लाह अकबर जिगर कावी थी और दिमाग सोजी थी इस किताब की तालीफ के लिए, तो अल्लाह ताला ने इसको फिर ये मर्तबा अता फरमाया कि अब उम्मत का इत्तिफाक है कि कुरान के बाद सही तरीन किताब अगर है तो वो सही बुखारी। अल्लाह के कुरान के बाद असहुल कुतुब इबादा किताबिल्लाह अलजामेउ सहीर अलबुखारी, और उलमा ने ये लिखा है कि सही बुखारी के अंदर जो मरफू अहादीस है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बासनद मंसूब है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, आपके ही फरामीन हैं। और अगर कोई आदमी कसम खा के ये बात कह दे कि सही बुखारी की मरफू और मुसनद सारी हदीसें अल्लाह के रसूल के फरामीन हैं, मैं कसम खाकर कहता हूँ कि अल्लाह के रसूल के फरामीन हैं, वो अपनी कसम में सच्चा है, उस पर कोई कफारा नहीं होगा। और अगर कोई ये कह दे कि अगर इनमें कोई हदीस ऐसी है जो कमजोर है तो मेरी बीवी को तलाक, उलमा कहते हैं उसकी बीवी बीवी रहेगी, उसको तलाक नहीं होगी, क्योंकि ये हदीसें सारी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन, इसमें शक की कोई नहीं। जैसे इस बात में शक नहीं है कि अब रात है, हम यहाँ मरकजों में हमारा में बैठे हुए हैं और दिन के वक्त ये रोशनी होती है, तो इस बात पे कोई शक नहीं होता कि अब रोशनी है, दिन के दिन चढ़ा हुआ है। इसी तरह सही बुखारी की मरफू मुसनद अहादीस के अंदर कोई शक व शुबा नहीं है। और शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है हुज्जतुल्लाह अल बालिगा के अंदर, याद है आपको, पढ़ाया था आपको, हाँ, अल्लाह अकबर, लिखा है कि जो आदमी सही बुखारी के ऊपर नकद करता है, जरा करता है, वो झूठा है, वो खोटा है, वो मुनाफिक है, उसके अंदर खोट है जो सही बुखारी के ऊपर बात करता है। और ये जो सकालर बने फिरते हैं, मुफक्कर बने फिरते हैं और ये कहते हैं कि जी माशाल्लाह बड़े रोशन ख्याल हैं और बड़े अल्लामा हैं और उन्हें बात करने का बड़ा ढंग है, उनको लोग सुनते हैं, कोई तारीख की तहकीक पेश करता है और कोई जदीदियत का प्रचार करता है और कोई किसी चीज का ऐलान करके
उसको उभारने के और उजागर करने की कोशिश करता है। सही बुखारी के अंदर तशकीक करते हैं और सही बुखारी को लोगों के अंदर जो है ना मुतराजा बनाने की कोशिश करते हैं। कई लोगों को तकलीद का मर्ज है और कई लोगों को तजदीद का मर्ज है। वो तजदीद क्या करते हैं, दीन को जदीदियत के नाम पर मसख कर रहे हैं, सही बुखारी के अंदर कीड़े निकालते हैं। ये लोग शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, उम्मत का इजमा है इस बात के ऊपर, कुरान के बाद ये सही तरीन किताब है। अल्लाह अकबर। और शाह वलीउल्लाह ने कहा कि उस आदमी के अंदर खोट है, उस आदमी के अंदर खोट है और वो रास्ता अख्तियार कर रहा है जो गैर सबीलिल मोमिनीन है। और जो गैर सबीलिल मोमिनीन, मोमिनों का रास्ता छोड़ के दूसरा रास्ता अख्तियार करता है, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का फैसला भी ये है, नुवल्ली मातवल्ला वनुसली जहन्नम, जिधर का रुख किया अल्लाह उधर ही धक्का दे देते हैं और इंजाम इन लोगों का जहन्नम होने वाला है। तो सही बुखारी ये सही तरीन किताब है, हदीस की सही तरीन किताब है। और कुरान के बाद जिस बात के ऊपर उम्मत का इजमा है वो ये है, कुरान के बाद सबसे सही मुस्तनद और मोतबर मजमूआ हदीस वो सही बुखारी है। इसलिए सही बुखारी के अंदर जो मसला आ जाए फिर वहां कोई इख्तिलाफ नहीं रहता, वहां कोई निजा नहीं रहता, वहां गर्दनें झुक जानी चाहिए, वहां सर नीचे हो जाने चाहिए कि अल्लाह के रसूल का फरमान आ गया। और अल्लाह के रसूल का फरमान आ जाए तो फिर मोमन का तरीका क्या होता है, समयना व अताना, सुन लिया और मान लिया, ये तरीका होना चाहिए। फिर मोमन आदमी ये कहे कि मेरा मुफ्ती नहीं कहता, मेरा इमाम नहीं कहता, मेरा मुर्शिद नहीं कहता, अरे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कल ये पूछना है माजा जब तुम उल मुरसलीन, मेरे मोहम्मद का फरमान आया था तूने जवाब क्या दिया। और अहमद मरवजी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में नकल किया गया है, वो कहते हैं कि मैं एक दफा मस्जिद हराम के अंदर सोया हुआ था और मुझे ख्वाब में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत है, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में मुझे झंझोड़ा और मुझे झंझोड़ के कहने लगे, अहमद ओ तू कब तक मोहम्मद बिन इदरीस की किताबें पढ़ता रहेगा, मेरी किताब नहीं पढ़ता। मैं हैरान हो गया, मैंने कहा या रसूलल्लाह आपकी किताब कौन सी किताब है। फरमाया मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी की किताब मेरी किताब है। अल्लाह अल्लाह। ख्वाब बशारत होती है, हम इनके ऊपर यकीन नहीं करते। हम इस तरह की ख्वाब को क्यों बयान करते हैं कि उम्मत का इत्तेफाक है इस बात के ऊपर, बड़े बड़े मुहद्दिसीन दारकुतनी जैसे, अबू मसूद दिमश्की जैसे, इमाम हाकिम जैसे और इमाम इब्ने हिब्बान जैसे, इमाम बैकी जैसे मुहद्दिसीन का इत्तेफाक है, खतीब बगदादी जैसे, कि वाकईतन सही बुखारी इस पाए की किताब है कि कुरान के बाद यही मुस्तनद और सबसे मुतबर किताब है। ये चीजें हकायक हैं, सिर्फ ख्वाबों के ऊपर हम बात नहीं करते, ये हकायक गवाही दे रहे हैं और वो ख्वाब भी इसी की तायीद कर रही है कि ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का मुस्तनद तरीन मजमूआ है। तो जब बुखारी की बात आ जाए, आपने दीन लेना हो कुरान की तरफ रुजू कीजिए, और उसकी तफसीर देखनी हो तो बुखारी की तरफ रुजू कीजिए, और अमल का पूरा नमूना देखना हो तो सही बुखारी को सामने रखिए। और सही बुखारी वो किताब है, वक्त बहुत महदूद है इसलिए बात मुख्तसर करता हूँ मैं। अल्लाह अकबर। मैंने एक दफ़ा शागिर्दों से कहा कि जो है ना सही बुखारी के जो अबवाब हैं उनका अंदाज़ा करें, और वो जो तफसीलात हैं अबवाब की, तो जो फिका की किताबें हैं बड़ी बड़ी, किसी में 35 अबवाब हैं, किसी में 40 हैं, और जो अबवाब की ये किताबें जो हैं फिका की, मसलन किताबु तहारत है, किताबु सलात है, किताबु ज़कात है, किताबु सियाम है, इस तरह किताबें जो हैं किसी की 40 है, किसी की 35 है, हिदाय की भी देखी, किताबुल उम की भी देखी, मुदवरा की भी देखी, और भी किताबें देखी, और मुगनी तक की देखी, जो कि बड़ी बड़ी किताबें हैं। तो सही बुखारी के अंदर किसी नुस्खे में 97 हैं, किसी नुस्खे में 93 हैं, और एक नुस्खे में 100 किताबें हैं, यानी किसी फिका की किताब में इतनी किताबें नहीं है। किताबु बदल वही, किताबुल ईमान, किताबुल इलम, किताबुल वुजू, किताबुल गुसल, किताबुल हैज, किताबुल तयम्मुम, किताबुल अजान और मवाज़े उस्सलात, इस तरह किताबें पूरी 100 किताबें हैं सही बुखारी के अंदर। और इन किताबों के अंदर जो अबवाब हैं उनकी तादाद 3856 तकरीबन, यानी 4000 के करीब अबवाब है। इतना बड़ा जखीरा इलम का किसी फिका की किताब में नहीं, जितना सही बुखारी के अंदर मौजूद है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसके अंदर पूरे मसाइल जमा कर दिए,
और माशाल्लाह उलमा मौजूद हैं, शागिर्द भी हमारे मौजूद हैं जिन्होंने सही बुखारी पढ़ी हुई है। ऐसे मसले इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी के अंदर बयान फरमा दिए हैं जो बड़ी बड़ी किताबों में नहीं मिलते, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उनको जिक्र कर दिया, बयान कर दिया। तो सही बुखारी इलम का समंदर है, और हज़रत हाफिज़ साहब रहमतुल्लाह अलैह हमारे उस्तादों के उस्ताद और हमारे वालिद साहब के भी उस्ताद, वो फरमाया करते थे कि सही बुखारी वो किताब है जो अगर आदमी सही समझ के पढ़ ले तो ये उसको मुज्तहिद बना देती है। मुज्तहिद गर किताब है, इंसान के अंदर इज्तिहादी बसीरत पैदा हो जाती है। लेकिन अफसोस है कि हमारा दिन ब दिन इल्मी जवाल शुरू हो गया है और इन्हितात आ रहा है। बुखारी पढ़ना, बुखारी समझना, इसके लिए टाइम नहीं रहा। पहले लोग होते थे तीन तीन दफा बुखारी पढ़ते थे, तीन तीन दफा बुखारी पढ़ते थे, हजरत हाफिज साहब के पास जाके तीसरी मरतबा चौथी मरतबा लोग बुखारी पढ़ते थे, और वहां जाके दो दो मरतबा बुखारी दोहराते थे। और आज तालिब इल्म कहते हैं कि इस मदरसे में एक साल लगाया, दूसरे में दूसरा लगाया, और तीसरे में जाके बुखारी पढ़ के चलो जी फारग हो, और उसके बाद केसने सुन के तकरीरें शुरू कर दी। ये दौर आ गया हमारे ऊपर, अल्लाह ताला इस इल्मी जवाल से हमें निकाले और इल्मी इस्तेकाम और इल्मी तमक्कुन अल्लाह ताला हमें नसीब फरमाए। यकीन जानिए दीन इल्म के साथ है, इल्म पहले है, इल्म पहले है, इल्म के बगैर ये दीन नहीं है। इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक और वअल्लमका मा लम तकुन तअलम और रब्बी ज़िदनी इल्मा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म की ज़ियादती की और इल्म में इजाफे की दुआ सिखाई गई है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही कहा करते थे, अल्लाहुम्मा अनफ़अना बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़ऊना वज़िदना इल्मन नाफ़िया। इल्म असल चीज है, इल्म के ऊपर तवज्जो दो। ये जो इल्मी मदारिस हैं, इल्मी मराकिज हैं, अल्लाह ताला इन्हें कायम रखे और अल्लाह ताला इनकी मदद करे, इनको वसाइल भी दे, इनको पढ़ाने वाले भी दे और पढ़ने वाले और पढ़ने वालियां भी दे जो अपनी जिंदगी है इस चीज के लिए लगाई। इस वक्त उम्मत की जरूरत है, वरना इल्मी जवाल आ रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था युरफाउल इल्म, इल्म उठ जाएगा, वयकसुरुल जहल वयनकुसुल अमल, इल्म उठ जाएगा, जहालत बढ़ जाएगी और अमल घट जाएगा। आज वो दिन आ गए, इसलिए मदारिस वालों को, उलमा को, खुतबा को इस बात की कोशिश करनी चाहिए कि लोगों के अंदर इल्म का शौक पैदा करें, खुद भी इल्म के साथ बात किया करें और लोगों को भी इल्म सिखाया करें और लोगों को इल्म पढ़ने के लिए तैयार करें। माशाल्लाह अल्लाह ताला ने इनकी जुबानों में तासीर रखी है, इनकी बड़ी खिदमत है कि ये लोगों को दीन की तरफ बुला के लाते हैं और लोगों को दीन की मोहब्बत, अल्लाह रसूल का पैगाम पहुँचाते हैं। अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में बरकत करे, लेकिन इल्म के ऊपर जोर देना चाहिए कि इल्म के अंदर पुख्तगी पैदा करो। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये इल्मी कारनामा सर अंजाम दिया है, और आज ये ऐसा इल्मी कारनामा है कि जब तक कोई सही बुखारी ना पढ़े उस वक्त तक उसे आलिम नहीं समझा जाता, उसे आलिम नहीं समझा जाता, ये इल्मी कारनामा है। अल्लाह अकबर, तो अहले हदीस का ये इम्तियाज है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये किताब लिखी जिसमें 100 किताबें हैं और 3,800 से ज्यादा अबवाब हैं, 4,000 के करीब अबवाब हैं, और जो सही बुखारी की हदीस है वो 6,000 के करीब हदीस है तकरार वाली हदीस के साथ, और बगैर तकरार के तकरीबन 2,500 हदीसें हैं बुखारी शरीफ के अंदर, और 6,00,000 हदीसों से इमाम बुखारी ने इंतखाब किया। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब का इब्तिदा की है बदुल वही से, यानी इस किताब के अंदर वही का इलम महफूज किया गया है, और इलम असल वही का इलम है। आज जिस दौर में हम हैं, लोग कहते हैं कि साइंस असल इलम है। साइंस ये यूनानी जुबान का लफज है और इलम के माने में इस्तेमाल होता है, और साइंस इलम को कहा जाता है, तो वो कहते हैं कि इलम वही है जो साइंस है। और आज की जो साइंस है, किसी दौर में फलसफा इलम था, किसी दौर में मंतक इलम था, और आज की दुनिया के अंदर जिस चीज को इलम समझा जाता है वो ये है कि जिसको इंसान सुने, देखे, महसूस करे और फिर लेबोरेटरी के अंदर उसका तजर्बा हो और रियाजी के उसूलों के साथ उसकी मुसावात कम करके उसको साबित किया जाए वो इलम है, और जिसका लेबोरेटरी के अंदर तजर्बा नहीं हो सकता, एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकता जिसका, और जिसको रियाजी की मुसावात के साथ साबित नहीं किया जा सकता वो इलम नहीं है। कुरान हदीस को लोग इलम नहीं मानते, इसीलिए लोग पढ़ने के लिए भी तैयार नहीं होते। साइंस पढ़ाने के लिए और अंग्रेजी पढ़ाने के लिए महीने की लाख लाख फीस देते हैं, महीने की लाख लाख फीस देते हैं,
और ये माशाल्लाह हमारे कारी मुजाहिद साहब, अल्लाह ताला जजाए खैर दे, और इनके भाई ये यहाँ कहते हैं कि मुफ्ता आके पढ़ो, हम पढ़ाते हैं यहाँ, फिर भी पढ़ने वाले इतने शौक से नहीं आते, इतने शौक से नहीं आते, इसलिए कि लोगों का इलम का, लोगों की इल्मियत की इस्तलाह बदल गई है, और लोगों का नजरिया और लोगों का व्यू बदल गया है, लोगों का जाविया नजर बदल गया है, इलम ही और चीजों को समझते हैं। लेकिन ये याद रखें, इलम वही है, अल इल्म काल अल्लाह काल रसूलहु वकाल सहाबतुहुम उलिल इरफानी। इलम अल्लाह का कौल है और अल्लाह के रसूल का कौल है। अल्लाह का इलम वो तो कती और यकीनी इलम है और उससे कोई चीज मख्फी नहीं, और अल्लाह ने जो अपने रसूल को इलम दिया है ये अल्लाह का दिया हुआ इलम है। अल्लामा मालम तकुन तालम, इसमें कोई शक नहीं, इसमें इसमें की शुबा नहीं, और इसमें किसी गलती और किसी भूल और किसी लग्जश का इम्कान नहीं। अल्लाह ताला का दिया हुआ इलम है, असल इलम यही है। और ये कोई आज नई बात नहीं है, आज लोग इस इलम की बेकदरी करते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में जिक्र फरमाया सूरह मोमिन के अंदर 24वां पारा है, फलम्मा जाअतुम रुसुलुम बिल बय्यिनाती, जब अल्लाह के रसूल दलाइल लेकर आए। बय्यिना किसको कहते हैं? उस दलील को कहते हैं कि जो आ जाए तो फिर किसी और दलील की जरूरत नहीं होती, वो हकीकत को साबित करने वाली होती है। अल्लाह की बात, अल्लाह का फरमान, इससे बड़ी दलील और क्या हो सकती है? जो बनाने वाला है और जो हर चीज से वाकिफ है और जिसकी बात बदल नहीं सकती, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बात आ जाए तो इससे बड़ी दलील और क्या होती है? लेकिन ये आज का जो इलम है जिसको लोगों ने असल इलम करार दिया हुआ है, ये कहते हैं जब तक लेबॉरेटरी में उसका तजर्बा ना हो और रियाजी के उसूलों से साबित ना किया जाए उस वक्त तक वो इलम नहीं है। और ये इलम ऐसा है कि आज कुछ है, कल कुछ है, कल उसके बाद कुछ और होगा। जो यूनान के फलसफी कहते थे इन्होंने गलत साबित कर दिया, और न्यूटन ने जो कहा था वो आके आइंस्टाइन ने गलत साबित कर दिया, और आइंस्टाइन जो कहता है इसको कल वाले आके गलत साबित कर देंगे, ये बदलने वाला। लेकिन जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बात कही है पहले दिन से कयामत तक और उसके बाद भी कभी बदल नहीं सकता। وَتَمَّتْ كَلِمَةُ رَبِّكَ صِدْقًا وَعَدْلًا لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ। اللہ رب العزت کی بات کہاں بدل سکتا ہے؟ وہ تو قطعی اور یقینی بات ہے۔ تو علم اصل وہ ہے جو نبی لے کے آئے ہیں۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا جاءتم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم، جو ان کے پاس علم تھا اس پر خوش ہو گئے اور نبیوں کی بات نہیں مانی۔ کوئی دیوانہ کہتا ہے، کوئی شاعر کہتا ہے، کوئی کاہن کہتا ہے، کوئی پاگل کہتا ہے نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ، لیکن نبیوں کا علم وہی اصل علم ہے۔ العلم من بعد ما جاءک العلم، قرآن مجید نے اس کو العلم کہا ہے، یعنی یہ قطعی اور یقینی علم ہے۔ اس کے اندر وہ حقائق ہیں اس کائنات کے، غیبی حقائق جو کبھی بدلنے والے نہیں۔ تو اس بات کی ضرورت ہے کہ اس علم کو سمجھا جائے۔ اور پھر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے وحی سے ابتدا کر کے یہ بتایا ہے کہ اس علم کی بنیاد وحی ہے، اور وحی کے اوپر ایمان لانا چاہیے، اس کے بعد کتاب الایمان لے کے آئے، اور پھر ایمان لانے کے بعد اسے سیکھنا چاہیے۔ ایمان کے بعد علم سیکھنا چاہیے، پہلے مانو پھر سیکھو۔ صحابہ کہتے ہیں تعلمنا الایمان ثم تعلمنا القرآن، پہلے ہم نے ایمان سیکھا پھر ہم نے قرآن سیکھا، ہمارا ایمان بڑھتا تھا۔ پہلے ایمان سیکھو، اللہ کا فرمان ہے، اللہ کے رسول کو مانو، اللہ کو مانو، اور پھر قرآن سیکھو، انشاءاللہ العزیز تمہارا دل روشن ہو جائے گا۔ اور جب ایمان نہیں ہوتا، یقین نہیں ہوتا، تو پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں تو پھر یہ علم نعوذ باللہ نعوذ باللہ ظلمت کا باعث بن جاتا ہے۔ جب ایمان کے ساتھ پڑھا جائے تو نور و نور ہوتا ہے، نور لا نور، اور جب بے یقینی کے ساتھ پڑھا جاتا ہے تو انسان کا اندر بھی کالا ہو جاتا ہے اور اس کا کردار اور سیرت بھی کالی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ اس نورانی علم کا نور نصیب فرمائے۔ تو خیر اس علم کو سیکھنا چاہیے، اور پھر آگے پوری تفصیل ہے، سارے ابواب جو ہیں، ساری کتابیں اس علم کی تفصیل ہے۔ اور آخر میں امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ نے کتاب التوحید کا عنوان قائم کیا ہے، اور کتاب التوحید و رد علی الجہمیہ۔ بات لمبی ہو گئی اس لیے میں مختصر کر کے صرف بات ختم کر کے، انشاءاللہ العزیز میرے بعد آپ کے ماشاءاللہ دل پسند مقررین موجود ہیں جن کے لیے آپ بیتاب ہوں گے، تو میری باتیں تو آپ کو خشک لگ رہی ہوں کہ اس نے کیا کلاس لینی شروع کر دی ہے سب کی۔ لیکن میں جو آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ علم کی قدر کرو اور علماء پیدا کرو، وگرنہ دین ختم ہو جائے گا، دین ختم ہو جائے گا۔
اللہ رب العزت دین کی حفاظت فرماتے ہیں علماء کے ساتھ اور باعمل علماء کے ساتھ، علم والے علماء ہوں اور عمل والے علماء ہوں، ان کے ساتھ دین قائم رہتا ہے۔ اور جب علم بھی اٹھ جائے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کسی کو علم دے کر واپس نہیں لیتے، اللہ تعالیٰ علم کو اٹھا لیتے ہیں علماء کے اٹھانے سے۔ جب علماء اٹھ جاتے ہیں تو جاہل لوگ فتوے دیتے ہیں اور ان کو لوگ اپنا بڑا بنا لیتے ہیں، اور وہ جہالت کے فتوے خود بھی مرتے ہیں اور لوگوں کو بھی مارتے ہیں۔ اور ایسے ہی ہو رہا ہے آج ٹی وی کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، یوٹیوب کے اوپر، جو بڑے بڑے علامے بنے بیٹھے ہیں، جہالت ہے ان کے اندر، دین کا پتہ نہیں کو کس نام سے کو کس نام سے پھیلا رہے ہیں جہالتیں، اور لوگوں بھی ان کے اندر ان کو پڑھ پڑھ کے کوئی جو ہے سن سن کے آگے بیان کر رہے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، جہالت پھیل رہی ہے، علم اٹھ رہا ہے اور عمل گھٹ رہا ہے، ضرورت ہے اس بات کی کہ اس علم کی حفاظت کی جائے۔ تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ آخر میں کتاب التوحید لے کے آئے ہیں، اور کتاب التوحید کے اندر اللہ اکبر، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے توحید کی ساری قسمیں بیان کر دی، توحید ربوبیت بھی بیان فرمائی، توحید الوہیت بھی بیان فرمائی، اور توحید الاسماء و صفات بھی بیان فرمائی، اور آخر میں جو باب لے کے آئے ہیں، باب قول اللہ تعالی ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ ان اعمال بنی آدم وقولہم یوزن، اللہ تعالیٰ کا فرمان یہ ہے، اس چیز کا بیان کہ اللہ نے فرمایا ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ، قیامت کے دن عدل کے ترازو قائم کریں گے، الموازین القسط، عدل کے ترازو اللہ رب العزت قائم کریں گے، اور وہ ترازو کیا زیادہ ہوں گے؟ نہیں، ایک ہی ہوگا لیکن بہت بڑا ہوگا۔ کتنا بڑا ہوگا؟ یہ آسمان و زمین بھی اس کے پلڑے میں رکھ دیے جو اس سے بھی بڑا، اتنا بڑا۔ تو یہ موازین اس کی عظمت کو ظاہر کرنے کے لیے، ونزع الموازین القسط، ذوات القسط یا القسط، اللہ اکبر، یہ مصدر ہے اور اس کی صفت بن رہا ہے، اور مصدر کے اندر تثنیہ جمع نہیں ہوتا، وہ اسی طرح صفت بن جایا کرتا ہے۔ ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ، لیوم القیامہ، لحساب یوم القیامہ یا فی یوم القیامہ، لام بے معنی فی بھی ہوتا ہے، یا لحساب یوم القیامہ، قیامت کے دن کے محاسبے کے لیے ہم عدل کے ترازو قائم کریں گے۔ ونزع الموازین القسط لیوم القیامہ وان اعمال بنی آدم وقولہم واقوالہم، دو نسخے، قول مفرد یہ مصدر ہے، سارے اس میں آ گئے، یا اقوال اس کی جمع بھی آ جاتی ہے تنوع کے اعتبار سے، مختلف باتیں، اچھی باتیں، اللہ کی تسبیح کی باتیں اور اس طرح کی باتیں، یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ وانا اعمالہم اقوالہم توزن، وقال مجاہد القسطاس بالعدل بالرمی، بند کر دوں کیوں بھائی؟ درس بند کر دوں؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وہ آپ نے ادھر ادھر گفتگو شروع کی ہوئی ہے نا کہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، اگر نہیں سننا تو بند کر دیتا ہوں۔ نہیں، میرا خیال ہے خطیبوں کو جو ہے نا، آپ کہتے ہوں گے نا کہ ان کو شروع کروائیں، کیا کہتے ہیں آپ؟ اچھا، تو پھر جو علم کی مجلس ہوتی ہے نا، اس کا ادب ہوتا ہے، اس کا ادب ہوتا ہے کہ احترام سے سننا چاہیے، کوئی اس کے کان میں بات کرتا ہے، کوئی اس کے کان میں بات کرتا ہے، کوئی اس کے کان میں بات کرتا ہے، ایسے بات سنتے ہیں۔ علم کا ادب ہو تو علم کی بات کرو، اگر ادب نہیں ہے تو چھوڑ دو، جب تک دل جڑے قرآن پڑھو، دل نہیں لگتا چھوڑ دو، اور کام کر لو، جاؤ سوجو جا کے، جاؤ سوجو جا کے۔ ہمیں کسی چیز کا شوق نہیں ہوتا، ان کو پتا ہے، پڑھاتے ہوئے بھی ہم ان کو کہتے تھے جس نے پڑھنا ہے پڑھو، جس نے نہیں پڑھنا جاؤ باہر چلے جاؤ۔ اب یہ درس بخاری سن رہے ہیں آپ، میں بات کو مختصر کر رہا ہوں اور آپ کے کام کی بات بتا رہا ہوں، اگر سننی ہے تو ٹھیک ہے کہہ دیتا ہوں، نہیں سننی تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جاتے ہیں، بارک اللہ فیک۔ تو خیر، میں عرض کر رہا تھا کہ انا اعمال بنی آدم وقولہم یوزن، اللہ تعالیٰ اعمال بھی تولے گا، اقوال بھی تولے گا، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی کیسے تولے جائیں گے؟ بھائی میں تولنے والا ہوں، آپ تولنے والے ہیں۔ لوگ پہلے کہتے تھے جی اعراض نہیں تولی جاتی، آراز نہیں تولی جاتی، آراز کس کو کہتے تھے؟ ہوا جو ہے، لوگ کہتے تھے اس کا وزن نہیں ہو سکتا، لیکن آج ہوا کا وزن ہوتا ہے یا نہیں؟ آپ ٹائر میں بھرتے ہو، پتہ چلتا ہے کتنے پاؤنڈ ہوا ہے اس کے اندر، پتہ چلتا ہے؟ آج ہوا تولی جاتی ہے، اور ایسے پیمانے لوگوں نے نکال لیے ہیں کہ کاغذ کے اوپر، کاغذ رکھ دو اس پیمانے کے اندر، اور اس کاغذ کے اوپر آپ پینسل سے نشان لگا دیں، پینسل سے سکے کا نشان لگا دے تو وہ وزن بتا دیتا ہے کہ کاغذ کا وزن اتنا تھا، اور پینسل کے سکے کا اوپر نشان لگا کے اس کا وزن اتنا بڑھ گیا۔ ایسا پیمانہ انسان نے بنا لیا،
और आपके जिस्म के अंदर हरारत कितनी है, आप मीटर लगाते हैं, इधर लगाते हैं तब भी आ जाता है, जुबान पे लगाते हैं तब भी आ जाता है, बगल में लगाते हैं तब भी आ जाता है, हरारत इतनी है। हरारत का पैमाना है, हरारत क्या है? अरज है, टेम्परेचर अरज है, हवा अरज है। इन चीजों को आज इंसान ने तोड़ लिया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए अमल तोड़ना और कौल तोड़ना मुश्किल है। तुम अल्लाह रब्बुल इज्जत को ये समझते हो कि जो हम नहीं कर सकते वो भी नहीं कर सकता। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज के ऊपर कदीर है। वा अन्ना अमाला बनी आदम व कौलहुम युज़न, अल्लाह ताला अमल भी तोलेंगे और अल्लाह ताला अकवाल भी तोलेंगे। और किस तरह तोलेंगे? अहदीस से मालूम होता है, अल्लाह अकबर, अमल भी तोला जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन तराजू के अंदर मा मिन शैइन असकरु फिल मीज़ान मिन खुलुकिन हसन, अच्छे अखलाक से बढ़कर कोई चीज नहीं होगी जो इंसान के तराजू के अमल के तराजू के अंदर तोली जाए और वो इससे ज्यादा वजनी। ये अमल है, अच्छा अखलाक, अच्छा बर्ताव, अच्छा सुलूक, अच्छा रवैया रिश्तेदारों के साथ, मोहल्लेदारों के साथ, दोस्त अहबाब के साथ, शागिर्दों के साथ, माँ बाप के साथ, बहन भाइयों के साथ, बीवी बच्चों के साथ, ये जितना आपका रवैया है, ये आपका अखलाक है, ये तोला जाएगा, ये बड़ा भारी अखलाक है। और यहाँ खवातीन भी बैठी हैं और बहुएं भी बैठी हैं और खुश दामने भी बैठी हैं, वो भी बैठी हुई हैं और ससुर भी बैठे हुए हैं, दामाद भी बैठे हुए हैं। रिश्ता इंसान का, ये जो कानून का रिश्ता है, इंसान बेटी बना के लेके आता है किसी के घर से, बहू को बेटी बना के लेके आता है, तो फिर उसे बेटी बना के रखना चाहिए, उसे बेटी जैसा सलूक करना चाहिए। और जो बेटी बन के आती है उसे भी उसके साथ माँ जैसा सलूक करना चाहिए, हमारी लड़ाई ही नहीं खत्म होगी। और ये हुस्ने अखलाक वो चीज है जो क़यामत वाले दिन तराजू के अंदर सबसे भारी साबित होगी। और अल्लाह अकबर, हमारा जो इम्तिहान है वो सच्ची बात है इस हुस्ने अखलाक का है। ये हुस्ने अखलाक हमारा बहुत ही कमजोर हो गया, अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए कि हम इसकी इस्लाह कर सकें। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह वो कलमा है जो तराजू को भर देता है। वह सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउन मा बैन समाई वल अर्ज, और सुभान अल्लाह और अल्हम्दुलिल्लाह ये दो कलमे ऐसे हैं कि आसमान और जमीन की ये सारी फजा और खला भर देते हैं। इतना इनका वजन है, इतना इनका हजम है, इतना इनका वजूद है, ये सारी फजा भर जाती है। अब कैसे भर जाती है? यहाँ जरूरत है किस चीज की? यो मेनू न बिल गईब, ना मुझे नजर आता है, ना लिबार्ट्री में साबित किया जा सकता है, ना रियाजी की मुसावात से साबित किया जा सकता है। ये अल्लाह का पैगाम है और अल्लाह के रसूल का फरमान है और ये हक है। दुनिया सारी गलत हो सकती है, अल्लाह और उसके रसूल की बात गलत नहीं हो सकती। यह है ईमान बिल गैब, यह है ईमान बिल गैब। इसलिए अल्लाह अकबर, ईमान की बुनियाद ही ईमान बिल गैब है। यो मेनूना बिल गैब, सबसे पहले ये बात है कि जो अल्लाह ने कह दिया, अल्लाह के रसूल ने कह दिया, हम उसको मानते हैं। दुनिया वालों को समझ नहीं आती, ये अंधे हैं, ये अंधे हैं, ये जाहिल हैं, इन्हें नहीं समझ आती तो इनकी जहालत है। अल्लाह और उसके रसूल की बात गलत नहीं हो सकती। तो कौल भी तोला जाएगा, अमल भी तोला जाएगा और सहीफे भी तोले जाएंगे, सहीफे भी तोले जाएंगे जिनके अंदर अमल लिखे हुए हैं, और अमल करने वालों को भी तोला जाएगा। अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु, दुबले पतले बिल्कुल, ऐसा वजूद उनका धान पान सा। और लोग कहते हैं कि जब हवा चलती तो हम कहते थे अब्दुल्ला कहीं ये उड़ा के तुम्हें ना ले जाए, इतना पतला दुबला वजूद, पिंडलियां उनकी ऐसे उंगलियों जैसी, जैसे टटीरी की उंगली टांगे होती है। तो वो कहते हैं कि एक दिन जो है वो विस्वाक उतारने के लिए दरख्त के ऊपर चढ़े तो लोग उनकी पतली पतली पिंडलियों से ताज्जुब करके हंसने लगे, तो दुबले कितने अब्दुल्ला बिन मसूद। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम इसकी पिंडलियों के पतलेपन के ऊपर हंस रहे हो, मजाक उड़ा रहे हो, खुदा की कसम ये अल्लाह के तराजू में क़यामत वाले दिन वो पहाड़ से भी ज्यादा वजनी होगा। ये ईमान है, ये इलम है, ये दीन है जो उस दिन इतना वजनी होगा। और वो कलमा तौहीद है जिस बिताके के अंदर, जिस पुर्जे के अंदर, जिस कागज की चिट के ऊपर ये लिखा होगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, जिस पे ये लिखा होगा, उस पुर्जे को रखा जाएगा तराजू के अंदर तो 99 दफ्तर हद्दे निगाह तक फैले हुए गुनाहों के ये हल्के हो जाएंगे और वो ऊपर उठ जाएंगे और ये पुर्जे के अंदर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ भारी हो जाएगा।
इसमें अल्लाह की तौहीद लिखी हुई है, अल्लाह का नाम लिखा हुआ है, ये भारी हो जाएगा और वो सारे दफ्तर हल्के हो जाएंगे। अल्लाह ताला कागज को भी तोलेगा, अमल को भी तोलेगा, बात को भी तोलेगा, आमिल को भी तोलेगा, जैसे उसकी शान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसका वजन फरमाएगा। और इमाम मुजाहिद ने कहा अल किस्तास वल अदल बिर रूमिया, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया वजनु बिल किस्तास, किस्तास तराजू को कहते हैं, सीधे तराजू के साथ तोला करो, डंडी ना मारा करो। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिन व अर्जह, बेचने वाले जुक्ता तोला करो, जुक्ता तोला करो। अल्लाह अकबर। इस्लाम ने जो हमें तालीम दी है, अगर हम उस तालीम के ऊपर अमल पैरा होते तो दुनिया के अंदर सबसे ऊंचा हमारा मकाम होता। लेकिन आज गैर मुस्लिम की बात और उसके बनाए हुए माल के ऊपर हमें एतमाद है, और मुसलमान का माल कभी दो नंबर होता था, अब तो 10 नंबर हो गया। इतना खोटा, इतना गलत, इतना जाली। 5-5, 6-6 हजार का इंजेक्शन लेके आते हैं दिल के मरीज को लगाने के लिए, और वो जाली निकलता है और बेचारा मरीज उस इंजेक्शन के जाली होने की वजह से जिंदगी की बाजी हार जाता है। लोगों के अंदर कितनी बदयांति आ गई ऐसे मौके पर। मुझे याद आ रहा है लाहौर मुल्तान का एक गवर्नर था, वो यहाँ से दवाइयां लेके अमेरिका गया इलाज करवाने के लिए दिल का। तो वहां उन्होंने उसकी दवाइयां चेक की, कहने लगे गवर्नर साहब जो आपकी दवाइयां हैं ये जाली, गवर्नर को जाली दवाइयां मिल रही हैं, और हम क्या खा रहे हैं और हम क्या ले रहे हैं ये हमारे सामने। तो खैर बात यह है कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वज़नु बिल क़िस्तास अल मुस्तकीम, सीधे तराजू से तोलो। वकाला मुजाहिद अल क़िस्तास अल अदल बिर रूमिया, रूमी जुबान में ये अदल के माना में इस्तेमाल होता है। रूमी जुबान असल जुबान जो है लातीनी और यूनानी जुबान है, और उसी से रूमी जुबान है, और ये जितनी यूरोप की जुबानें हैं इन सब की जुबान जो है असल वो स्पेनिश की, और इसी तरह फ्रेंच की, जर्मन की, इंग्लिश की, ये रूमी जुबान जो है ये उनकी असल जुबान है, लातीनी जुबान। यूनानी पहले है और उसके बाद लातीनी है, और उसके बाद ये सारी जुबानें उससे निकली है। अदल के माना में इस्तेमाल होता है। जस्टिस, जस्टिफाई करना, ये हमारी अंग्रेजी के आजकल जस्टिस साहब जो है शौकत सिद्दीक, क्या नाम है उसका, साकब नसार, उसने बड़ी थथली पाई हुई है लोगों को। हाँ वो माशाल्लाह काम कर रहा है, अल्लाह ताला इसको तौफीक अता फरमाए कि ये मुसलमान बन जाए और इस्लाम की बात करे और कुरान और हदीस का निज़ाम नाफज करे। लेकिन हमारे जजों की बात ये समझ में नहीं आती। भलाकु ये पानी का इंतजाम करना चाहते हैं, बारिश बरसाएगा अल्लाह रब्बुल इज्जत तो पानी मिलेगा, पानी ऊपर से आता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं मानजल्ला मिन समाई मान फसकना फिल अर्ज़ी, आसमान से पानी उतारते हैं हम जमीन में, उसको महफूज कर देते हैं। व इन्ना अला ज़हाबिन बिही लकादिरून, और अगर हम चाहें तो उसको ले जाएं, फिर जाओ तुम समुद्रों को मीठा करते रहो, तुम्हारी जरूरत पूरी नहीं होगी। जरूरत ऊपर से पूरी होती है, रिज़क कहाँ से मिलता है? वह फिर समाई रिज़्क को, ऊपर से रिज़क आता है, उसको राजी कर लो, वो सारे मसले हल कर देगा। ना अमेरिका ने करने हैं, ना चाइना ने करने हैं, ना हिंदुस्तान से दोस्ती करके तुम्हारे मसले हल होंगे, मसले हल वो करने वाला है। अल्लाह ताला इसको भी समझ दे दे और इमरान खान को भी समझ दे दे, फिर तब्दीली आ जाएगी। और जिस तरह ये तब्दीली लाना चाहते हैं, इस तरह कभी तब्दीली आने वाली नहीं है, अल्लाह ताला समझ दे। खैर तो ये अदल, अदल जो है ये मुआशरे की बुनियाद है। वसीनु बिल क़िस्तास अल मुस्तकीम। और फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का ये तरीका है कि वो बात से बात निकाल के मसले हल करते जाते हैं। कहते हैं वयुकालु अल किस्तु मस्दरुल मुक्सिद, किस्त का लफ्ज भी कुरान में आया है। वजीनु बिल किस्तास, किस्तास भी आया है। और शहीद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह वल मलाइकतु वउलुल इल्मि काइमन बिल किस्त, अल्लाह ताला अदल के साथ कायम होने वाले हैं, यानी अदल को कायम करने वाले हैं। और अल्लाह ने नबियों को भी इसलिए भेजा कि दुनिया के अंदर लियकूम अन्नास बिल किस्त, अदल के साथ लोग कायम होए, कायम हो जाएं। तो अल किस्तु मस्दरुल मुक्सिद, मुक्सिद अदल करने वाले को कहते हैं। उसके लिए ये उसका मस्दर है, यानी उसका माखज है, यहाँ से मुक्सिद निकला है। और ये बेहस्फिस जवायद उसका मस्दर है, मुक्सिद का बाविफाल का अल किस्त मस्दरुल मुक्सिद। वह अम्बल कासित फहुल जायर, और कासित जो है मुजर्रद से वो जायर जालिम के माना में इस्तेमाल होता है। और फिर उन्होंने अपनी सनद बयान की, और ये सनद भी क्या चीज है, अल्लाह अकबर। ये मुसलमानों का इम्तियाज है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत को इम्तियाज दिया है। कुरान की भी सनद है, ये जो कारी साहब ने, ये हमारे कारी उमर फारूक साहब ने हिफ्ज करवाया है,
इसके पास भी सनद है कि मैंने किससे पढ़ा, उसने किससे पढ़ा, उसे किसने पढ़ा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचती है हजरत उस्मान के वास्ते से, हजरत ज़ैद इब्न साबित के वास्ते से, और फिर जिब्रील अमीन तक पहुंचती है, और फिर अल्लाह जल्ला जलालहू तक पहुंचती है। ये सनद ये उम्मत का इम्तियाज है। और हदीसें भी इसी तरह हैं। मैंने हदीस पढ़ी, मेरे उस्ताद हैं हदीस के हफ़ज़ अब्दुल्ला साहब पुंडी बालवी रहमतुल्लाह अलैह, मैंने उनसे बुखारी पढ़ी, उन्होंने हफ़ज़ गोंदलवी से बुखारी पढ़ी, उन्होंने हफ़ज़ अब्दुल्मन्नान वज़ीराबादी से बुखारी पढ़ी, उन्होंने मियाँ नज़ीर हुसैन से पढ़ी, उन्होंने शाह इसहाक़ से पढ़ी, उन्होंने शाह अब्दुल अज़ीज़ से पढ़ी, उन्होंने शाह वलीउल्लाह से पढ़ी। इसी तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारा ये सिलसिला पहुँचता है। ये उम्मत का इम्तियाज है। और तौरात को पूछ लो, इंजील को पूछ लो, ज़बूर को पूछ लो, कोई सनद नहीं। कौन नकल करने वाले हैं? कोई सनद नहीं। इंजील और तौरात, इसका जो कदीम तरीन नुस्खा वो यूनानी जुबान में है। तौरात उतरी किस में थी? अबरानी में। इंजील किस में उतरी थी? कोई पता नहीं किस जुबान में। सुरियानी में उतरी थी, अबरानी में उतरी थी, कोई पता नहीं। जो कदीम तरीन नुस्खा वो यूनानी का है। कौन नकल करने वाले? कोई रिकॉर्ड नहीं। लेकिन हदीस जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हम तक पहुंची है, और ये अहले हदीस का इम्तियाज है अल्हम्दुलिल्लाह। हम बात करते हैं हवाले के साथ, कुरान की आयत का हवाला देंगे। हमारे उलमा और खुतबा और हमारे अहले इलम कुरान और हदीस का हवाला देंगे, बगैर हवाले के हम ना बात मानते हैं ना करते हैं। ये हमारा इम्तियाज है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हदीस की सनद बयान करते हैं। मुझे हदीस पहुंची, कौन है मेरे उस्ताद? قال حدثنا احمد بن اشكاب بن قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعه عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله الله اب ایک ایک آدمی کا تعارف احمد ابن اشكاب کون ہے कूफे के रहने वाले थे, मिसर चले गए, 218 में फौत हुए। अल्लाह अकबर, एक एक चीज महफूज है। ये इस उम्मत का इम्तियाज है। दीन ऐसे नहीं है, लोगों ने अपनी जिंदगियां लगाई हैं। हम किस लिए कहते हैं इलम की बात? इसलिए कि जब इलम नहीं होगा तो ये सारी चीजें मिट जाती है, खत्म हो जाती है। इसलिए हम अपने बच्चों को भी कहते हैं, अपने शागिर्दों को भी कहते हैं, अपने दोस्तों को भी कहते हैं कि इलम के ऊपर तवज्जो दो, इलम के अंदर मजबूती पैदा करो। तो अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाहु अकबर, जिन्होंने सब कुछ छोड़ के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दर पकड़ लिया और आपकी चौखट को संभाल लिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ के जुदा नहीं होते थे कि कोई हदीस अल्लाह के रसूल बयान करे और मैं महरूम रह जाऊँ। खाना पीना भूला हुआ है। कहते कई दफ़ा ऐसा होता कि भूख की वजह से, प्यास की वजह से मेरे ऊपर गशी पड़ जाती, गशी तारी हो जाती। लोग समझते अबू हुरैरा दीवाना हो गया। दाई कसम, दीवाना क्या होना था? भूख के सिवा और कोई मेरा मर्ज नहीं था, और मैं छोड़ के नहीं जाता था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई हदीस कहें तो मैं कहीं महरूम ना रह जाऊं। और शौक ऐसा था, एक दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, ये फरमाएं कि मन असादुन्नास बि शफाअती का यौमल क़ियामा, क़ियामत वाले दिन सबसे ज्यादा आपकी शफात का की शहादत और उसका नसीब किसको मिलेगा? कौन आपकी शफात का हकदार होगा? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन काला ला इलाहा इल्लल्लाह मुखलिसन मिन कल्बिही, जो ला इलाहा इल्लल्लाह इखलास के साथ और सिदक के साथ अपने दिल से कहेगा, यानी जिसकी सच्ची तौहीद, खालिस और सच्ची तौहीद होगी, उसको मेरी शफात नसीब होगी। नारे मारने से शफात नहीं मिलती, सदके कुर्बान जाने से शफात नहीं मिलती। शफात मिलती है, जैसे मोहतरम बयान कर रहे थे, अल्लाह के रसूल की इताअत करने से, उनकी सुन्नत पर अमल करने से और अल्लाह की तौहीद को खालिस करने से। शिर्क करने वाले की कोई सिफारिश नहीं करेगा और बिदत करने वाले की कोई सिफारिश नहीं करेगा। अल्लाह के रसूल के सामने आएंगे बिदती, उनकी शक्लें नजर आती होंगी कि ये मुसलमानों जैसी हैं, फरिश्ते उनको पीछे हटाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे, ये तो मेरे मालूम होते हैं, इन्हें आने दो। फरिश्ते कहेंगे, आपको पता नहीं इन्होंने आपके बाद दीन का क्या, दीन को मसख कर दिया था, दीन का हुलिया बिगाड़ दिया था, और दीन के अंदर नई बातें निकाल के ये उस दीन से बराबर पीछे हटते रहे जिस दीन पे आप छोड़ के आए थे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैं उस दिन कहूंगा, सौकन सौकन लिमन गैर आबादी, जिन्होंने मेरे बाद दीन बदल दिया था मेरी आंखों से दूर कर दो, हटा दो। ना बिदती को सिफारिश मिलेगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और ना मुशरक को सिफारिश मिलेगी। और अगर मुवहिद है, मुशरक नहीं है, मुत्तबे सुन्नत है, बिदती नहीं है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शफाती
لِأَهْلِ الْقَبَائِرِ مِنْ اُمَّتِ، اور میری امت کے بڑے بڑے گناہگاروں کے لیے میری شفاعت ہے، میں ان کی شفاعت کروں گا. اور اللہ کا میرے ساتھ وعدہ ہے کہ میں نے اللہ سے یہ کہا ہے کہ یا اللہ جو دعا تو نے میرے لیے رکھی ہوئی ہے کہ تو جو مانگے گا اس دعا کے ساتھ میں دے دوں گا، میں نے دنیا میں اپنے لیے نہیں مانگی، اپنی اولاد کے لیے نہیں مانگی، کسی کے لیے نہیں مانگی، میں نے امت کے گناہگاروں کے لیے چھپا کے رکھی ہوئی ہے. قیامت والے دن اس دعا کے ساتھ امت کی سفارش کرو. اللہ اکبر. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث پوچھی کہ کس کو صاحب کی سفارش کا اللہ تعالی اعزاز نصیب کرے گا، کون سب زیادہ اس کا حقدار ہے؟ فرمایا جو سچے دل سے اللہ کی توحید مانتا ہے. اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ میں سمجھتا تھا کہ تجھ سے پہلے یہ حدیث مجھ سے کوئی نہیں پوچھے گا، کہ تیرا حدیث کا شوق اور تیرا حدیث سے لگاؤ ایسا ہے کہ تو یہ مجھ سے پہلے حدیث پوچھے گا. تو ابو ہریرہ نے پوچھی اور اس کو محفوظ کر کے آگے پہنچایا. تو یہ ابو ہریرہ اس حدیث کے راوی ہیں. اللہ اکبر. کلمتانی حبیبتانی للرحمن، دو بول ہیں جو اللہ کو بہت ہی پیارے ہیں. وہ کون سے دو بول ہیں؟ اللہ اکبر جو اللہ کو بہت پیارے ہیں، خفیفتانی علی اللسان، زبان پر بولنے بہت ہلکے ہیں، آسانی سے بولے جا سکتے ہیں. ثقیلتانی فی المیزان، اور ترازو کے اندر بہت بھاری ہیں، ان کا بڑا وزن ہوگا. جیسے میں نے بتایا اللہ اکبر، سبحان اللہ والحمدللہ، یہ دو بول ہیں. اور اس حدیث میں جو الفاظ ہیں، سبحان اللہ وبحمدہ، اللہ پاک ہے ہر نقص سے، ہر عیب سے، ہر کمی سے، ہر کمزوری سے، اور وبحمدہ ساری تعریفیں اس کے لیے، ساری ثنائیں اس کے لیے، اور ساری توصیفیں اس کے لیے، ساری خوبیاں اس کے لیے، سارے کمالات اس کے لیے، حسن و جمال اس کے لیے، خوبی و کمال اس کے لیے. اس کی ذات اللہ اکبر خوبیوں سے بھری ہوئی ہے، ساری خوبیاں اس کی ذات کے اندر جمع ہیں، اور وہ خوبیوں والا ہے، اور جس کو جو خوبی ملی ہے اس کے دینے سے ملی ہے. اس کے اندر کمال کی خوبیاں ہیں، کمال کا جمال ہے، کمال کا حسن ہے، اور کمال کی قوت ہے، کمال کی غنا ہے، ہر چیز اس کی کامل و اکمل ہے. سبحانہ وتعالی وبحمدہ، یہ دو کلمے ہیں، ایک اللہ کی تسبیح کا کلمہ اور دوسرا اللہ کی حمد کا کلمہ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ذر میں تمہیں بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب کلمے کون سے ہیں؟ چار کلمے ہیں، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ اللہ کو سب سے محبوب کلمے ہیں. سبحان اللہ، بات بہت پھیل گئی اور لمبی ہو گئی، بس میں ختم کر رہا ہوں. سبحان اللہ وہ کلمہ ہے قرآن مجید میں، تسبیح کے بارے میں 80 مقامات پر اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، 80 مقامات پر. کہیں حکم دیا ہے، کہیں سبحہ کے ساتھ کہا ہے، کہیں یسبحہ کے ساتھ کہا ہے، اور کہیں سبح کے ساتھ کہا ہے، وَمِنَ اللَّيْلِ فَسْجُدْ لَهُ وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، رات کو سجدہ کیا کر اور لمبی رات سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی پڑھتے رہا کرو. اور سچی بات ہے، اگر انسان کی اللہ کے ساتھ تار جڑی ہوئی ہو نا، تو پھر سبحان ربی الاعلی پڑھتے ہوئے آنکھیں ابل جاتی ہیں، پاؤں سوج جاتے ہیں، اور سجدے سے سر اٹھانے کو جی نہیں چاہتا. اللہ تعالیٰ ہمیں سجدے کی روح نصیب کر. اللہ اکبر. وہ سجدہ جس سے روح زمین کانپ جاتی تھی، اسی کو آج ترستے ہیں منبر و محراب، آج وہ ہمیں سجدہ نصیب نہیں. جس سجدے سے لوگ اللہ تعالیٰ سے لے کے اٹھتے تھے، لے کے اٹھتے تھے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سجدہ ہی تو کیا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نہیں بات لمبی ہو جائے گی، چھوڑتے ہیں. نہیں، اب ٹائم نہیں. اللہ پھر کسی دن صحیح، نہیں پھر کسی دن صحیح، بات لمبی ہو جائے گی. میں سنا رہا تھا سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ اللہ کی تسبیح کا کلمہ، اللہ کی تنزیہ کا کلمہ، یعنی اللہ تعالیٰ ہر عیب اور نقص سے پاک ہے. وبحمدہ خوبیاں اور کمالات سارے اس کے لیے. اور یہ اللہ رب العزت کا کمال ہے کہ وہ واحد ہے، وہ احد ہے، وہ ایک ہے اور یکتا ہے، تنہا ہے. اللہ رب العزت اکیلا ہے، اور اللہ رب العزت جیسا کوئی نہیں. واحد احد، اللہ تعالیٰ وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ واحد، وہ ایک بھی ہے، اور قُلْ هُوَ اللَّهُ احد، وہ یکتا بھی ہے، اس جیسا کوئی نہیں، نہ اس کی کوئی نظیر، نہ اس کا کوئی مثیل، نہ اس کی کوئی شبیہ، نہ کوئی اس کی ضد، نہ کوئی اس کی ند، نہ کوئی اس کا ہمسر، نہ کوئی اس کا برابر. اللہ اکبر. اللہ رب العزت وہ ذات ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، یہ دو کلمے ایسے کلمے ہیں کہ ان کے ساتھ اللہ کی مخلوق کو رزق ملتا ہے،
अल्लाह की मखलूक को रिजक मिलता है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को वसीयत की थी कि सुभान अल्लाह व बिहम्दही पढ़ते रहा करो, बिहा युर्ज़कुल खलाइक, ये सारी मखलूक अल्लाह की क्या करती है। वइन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दही, कोई चीज ऐसी नहीं है जो अल्लाह की हमद के साथ उसकी तस्बीह ना करती हो, इसी के साथ सारी मखलूक को रिजक मिलता है। तुम भी सुभान अल्लाह व बिहम्दही पढ़ा करो, अल्लाह तेरे लिए भी रिजक के दरवाजे खोल दे, अल्लाह ताला रिजक के दरवाजे खोल देगा। वइन मिन शैइन इल्ला युसब्बिहु बिहम्दही, हजरत नूह ने अपने बेटों को वसीयत की थी। बात तो लंबी है, इसलिए बस मैंने एक बात आपको सुना दी कि सुभान अल्लाह व बिहम्दही से रिजक में बरकत हो जाती है, अल्लाह आसानियां फरमा देते हैं, और रिजक में बरकत हो जाती है, अल्लाह ताला गुनाह मुआफ फरमा देते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी सुभान अल्लाह व बिहम्दही पढ़ता है 100 दफा सुबह और 100 दफा शाम, समंदर के पानियों के बराबर भी उसके गुनाह हो तो अल्लाह ताला सारे धोने धोने, अल्लाह ताला सारे मुआफ। अल्लाह कितने अजीम कलमे हैं। और फिर सुभान अल्लाह अलाजीम, पहले भी सुभान अल्लाह और फिर तकरार है सुभान अल्लाह की, और अलाजीम ये अजीम, ये ऐसे ही है जैसे अल्लाह अकबर, हम अल्लाह की बड़ाई बयान करते हैं, ये अल्लाह की अजमत बयान करते हैं कि अल्लाह बहुत बड़ा है। यानी हमने जितनी अल्लाह की तस्बीह की अल्लाह उससे बढ़कर पाक, हमने जितनी अल्लाह की हमद की अल्लाह ताला की हमद उससे भी बढ़कर, और कोई अल्लाह की हमद का हकदार नहीं कर सकता। कौन कर सकता है? वो जो अहमद हैं, सबसे बढ़कर अल्लाह की हमद करने वाले, जिनके हाथ में हमद का झंडा होगा, वो कहते हैं ला उसी सना अलैका अंत कमास नहीं ताला नफसी का, मैं तेरी सना और तेरी हमद का हक अदा नहीं कर सकता, तेरी तारीफ वैसे ही जैसे तूने खुद अपनी तारीफ की। और ये उम्मत अल्हम्मादून अल्लाह की हमद करने वाली है, अल्लाह की तारीफ करने वाली है। इसलिए काम शुरू करो अल्हम्दुलिल्लाह, खत्म हो जाए अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी बिनेमती ततिम्मुस सालिहात, खाना खाओ अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ के खाओ, खा के अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ो, पानी पियो बिस्मिल्लाह पढ़ के पियो, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ के ख़त्म करो। और खाना खा के अगर ये दुआ कर लो, मेरा ख्याल ये तो सबको याद होगी, आप पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतामना वसा खाना, चलो ये भी ठीक है, गुजारा कर जाती है, अगरचे कमज़ोर है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमदन कसीरन तय्यिबन मुबारकन फी गैर मकफीन वला मुवद्दईन वला मुस्तगनन अनहु रब्बना, ये दुआ याद कर लो और ये पढ़ा करो। फरमाया खाना खा के पेट भर गया और ये दुआ पढ़ लो तो गुनाह भी माफ हो, गुनाह भी माफ हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत में तौफीक अता फरमाए कि हमें इलम हो और हमें अल्लाह ताला अमल की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला इन दीन के इदारों को मराकज को कायम और आबाद रखे, और इन उलमा की जिंदगियों में बरकत फरमाए। ये हमारे मुबल्लिग, ये हमारे खुतबा, ये हमारे दाई, ये हमारे इमाम, ये हमारे खतीब, जो मस्तों की जीनत है, देहातों के अंदर इलाकों के अंदर काम करने वाले, सच्ची बात है कि ये हमारा सरमाया है, इनके साथ दीन की रौनकें कायम हैं। लेकिन मैं ये बात कहूँगा कि इल्म के अंदर पुख्तगी करें, इल्म के अंदर पुख्तगी पैदा करें और अमल को दुरुस्त करें, अमल को दुरुस्त करें। हमारी पहचान और हमारा सरमाया इल्म और अमल है, और इंशाअल्लाह इल्म और अमल के अंदर अगर हम ठीक हो गए तो अल्लाह की मदद हमारे साथ है, अल्लाह की मदद हमारे साथ है तो फिर कोई हमारा कुछ बिगाड़ नहीं सकता। सारी दुनिया मिलके आ जाए, सुम्मकीदूनी जमीयन वला तुम ज़रूर, हज़रत नूह अलैहि सलाम ने कहा था इन्नी तवक्कल तो अल्लाह रब्बी व रब्बिकुम, मेरा अल्लाह के ऊपर भरोसा है, जाओ सारे मिलके मेरे खिलाफ जो करना चाहते हो कर लो, एक लम्हे की मुझे मोहलत ना दो, तुम मेरा बिगाड़ कुछ नहीं सकते हो। और वाक़ियतन अगर आलिम जो है वो सही आलिम हो और उस पर अमल करता हो और उसकी अल्लाह के साथ तार सीधी हो तो सारी दुनिया उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अल्लाह ताला इल्म की भी हिफाजत फरमाए, उलमा की भी हिफाजत फरमाए और उलमा के इदारों की भी हिफाजत फरमाए, और ये हमारे कारी साहब अल्लाह ताला इनकी कोशिशों में बरकत फरमाए, और ये हमारा बेटा उमर फारूक और ये हमारे अजीज़ अब्दुल हफीज़ साहब और इनके ख़ानदान के माशाल्लाह दूसरे सारे अजीज़, अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में बरकत फरमाए और अल्लाह ताला इन्हें मज़ीद तौफीक अता फरमाए। सच्ची बात है, इनको देख कर और इनके बारे में जान कर बड़ी खुशी होती है कि यह माशाल्लाह हमारे बड़े ही अच्छे शागिर्द हैं, अल्लाह ने इनको दीनी जज्बा अता फरमाया हो, अल्लाह ताला इसमें बरकत फरमाए। मैं माजरत चाहता हूँ उलमा से भी और आपसे भी कि मैंने आपका ज़्यादा वक्त ले लिया और शायद बहुत आपको इंतज़ार कराना पड़ा, लेकिन चलो ओ बस करो यार, ओ बस करो, ओ बहुत आम है, तू जवाब दे देना, बारकल्लाह।